अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हकीम ज़ा शाहिद। वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल पर। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ, एक नए नुस्खे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज हम बात करेंगे काली खांसी के हवाले से। उसी का नुस्खा है आज का, और बहुत ही ज़बरदस्त और लाजवाब किस्म का नुस्खा आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसके कुछ ही दिन के इस्तेमाल से काली खांसी से निजात हासिल की जा सकती है। ये जो मर्ज़ है ये ज़्यादातर बच्चों में देखने में आता है और इसकी बहुत ज़्यादा शिद्दत होती है खांसी की, और इतनी शिद्दत हो जाती है कि आंखें जो हैं वो भी सुर्ख हो जाती हैं और ऐसा लगता है जैसे आंखें बाहर आ जाएंगी। और ख़ास तौर पर इन पसलियों के अंदर दर्द, और क्योंकि खांसी की वजह से खिंचाव जो है बहुत ज़्यादा हो जाता है बनिस्बत जो पहले कुछ साल पहले। अब बहुत कम है ये मर्ज़, लेकिन अब भी देखने में आता है। तो हमारा आज का नुस्खा इसी हवाले से होगा। ज़्यादा लंबी चौड़ी तमहीद नहीं करेंगे, सीधा आपको नुस्खा की तरफ लिए चलूँगा। लेकिन हमेशा की तरह आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट होती है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं आज के अपने नुस्खा की तरफ। तो नाजरीन, आ चुके हैं हम अपने आज के नुस्खा की तरफ। तो हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत होगी वो 4 अदद है। नंबर 1 पे हमें चाहिए होगी काकड़ा सिंगी, नंबर 2 पे हमें चाहिए होगी फिलफिल दराज, और नंबर 3 पे हमें चाहिए होगी सूंठ खुश्क अदरक, और नंबर 4 पे हमें चाहिए होगा खालिस शहद। अब आपने क्या करना है, काकड़ा सिंगी पर मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, इसके अलग से फ़वाइद बता चुका हूँ। गालबन ये जितनी भी चीज़ें यहाँ मौजूद हैं, अलग अलग वीडियो मेरी मौजूद हैं इनके फ़वाइद पर। तो आपने ये 3 चीज़ें जो है, काकड़ा सिंगी, फिलफिल दराज और सूंठ, ये तीनों चीज़ें आपने हम वज़न लेनी है। मतलब 20 ग्राम आप लेंगे काकड़ा सिंगी, 20 ग्राम आप लेंगे फिलफिल दराज, 20 ग्राम आप लेंगे सूंठ खुश्क अदरक। अब आपने काकड़ा सिंगी को क्या करना है, इसको आपने थोड़ा सा मतलब बारीक कर लेना है। ये देखिए ना, मैं हाथ से ही आपको करके दिखा रहा हूँ। मतलब आपने इस तरह इसको कर लेना है, और इस तरह करने के बाद आपने तकरीबन 1 चम्मच देसी घी का ले लेना है, और आपने किसी कढ़ाई में डाल लेना है। और इसको 20 ग्राम जो काकड़ा सिंगी होगी, इसमें उसको आपने उसमें बिरियाँ कर लेना, मतलब हल्का हल्का सा भून लेना है। और चाहे तो आप खुश्क अदरक भी उसी के अंदर डाल के उसको भी हल्का सा भून सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को आपने 1 चम्मच देसी घी डालकर भून लेना है, और फिलफिल दराज और इन तीनों चीज़ों को आपने इकट्ठा करके पीस लेना है। अब जब आप इसका पाउडर तैयार कर लेंगे, तो हस्बे ज़रूरत उसमें आपने खालिस शहद शामिल कर देना है। मतलब ये 20-20 ग्राम अगर हम बात कर लें तो ये 60 ग्राम बन जाएगा। 20 ग्राम ये, 20 ग्राम ये, 20 ग्राम ये, तो 60 ग्राम होगा। तो इसमें आपने जो शहद है वो भी आप 60 ग्राम शामिल कर दें। और अगर वो ज़्यादा गाढ़ी चटनी तैयार हो तो आप इसमें और भी डाल सकते हैं। मतलब हस्बे ज़रूरत आपने इसमें शहद डालना है कि थोड़ा सा मतलब पतला पतला सा वो चटनी सी बन जाए जो आपने इस्तेमाल करवानी है। तो अगर आप ये चटनी तैयार कर लेंगे तो आपका नुस्खा मुकम्मल तैयार हो जाएगा। तो अब इसको कैसे इस्तेमाल करना है, क्या मिकदार खुराक रखनी है, आगे चल के आपको बताते हैं। नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे से नुस्खा को समझ के होंगे। अब जब आप ये चटनी बना लेंगे इसकी, मतलब ये जो इसका माजून सा कह लें, चटनी कह लें, जो भी आप इसे कहना चाहें, जब आप ये बना लेंगे तो दिन में कम से कम 4 से 5 बार आपने इसको चटाना है पेशेंट को। मतलब जो बच्चा है उसको आप उंगली से भी चटा सकते हैं, या चाय वाला जो छोटा चम्मच होता है वो ½ टी स्पून तक जो है आप उसको चटा सकते हैं। मतलब थोड़ा थोड़ा करके उसको चटाते रहें। और अगर मतलब बच्चे की उम्र कम है, मतलब ये 10 ईयर है, 9 ईयर है, 7 ईयर है, तब मतलब वहाँ तक आप इतना दे सकते हैं। अगर इससे भी कम एज आ जाती है तो फिर आप इस मतलब चाय वाले चम्मच का चौथा हिस्सा आप जो है इसकी खुराक बनाएंगे। मतलब उंगली के साथ अगर हम कह लें तो 1 से 2 दफ़ा या 3 दफ़ा जो है ना, आपने उंगली के साथ ऐसे लगा के चटा देना है। अब ये दिन में 4 से 5 दफ़ा आपने ज़रूर इस्तेमाल करवाना है, या अगर मतलब जो खांसी की एक शिद्दत होती है या उस टाइम में आपने इसको ज़रूर इस्तेमाल करवाना है। इंशाल्लाह कुछ ही दिन के इस्तेमाल से जो है इस मर्ज़ से निजात हासिल की जा सकती है। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपके साथ साथ दूसरों का भी फ़ायदा हो जाए। तो आज के लिए इतना ही था। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। हकीम जा शाहिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।